हाय गाइड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल बसंत जी। यूट्यूब चैनल को आपको स्वागत जनाऊँ। मु बसंत फ्रेंड्स, आज वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होगा अच्छी। तो कहीं एठार देखिपे वन बाय वन पाखु पाखे लगी सेटा अच्छी देखिपे बेस अकॉर्डिंग टॉप अच्छी। बेस ऊपर टॉप रखा जाए, सिंगल बेस ऊपर टू टॉप रखा जाए, टू बेस ऊपर टू टॉप गोटा पाख गोटे रखा जाए। यापर साउंड टेस्टिंग देखिपारे आपण मैंने जानीपर कि क्यों टॉप और क्यों बेस साउंड क्वालिटी केते भल रही गोटे वीडियो रे आपने सबकि देखिपारे। यापर सब बॉक्सर साउंड क्वालिटी देखा पाइबे। फ्रेंड्स, हेडफोन लगे दिंतु जेपरिक आपन साउंड ऑडियो क्वालिटी भलसे शुणिपारे। कमेंट रे कहतु क्यों बॉक्सर साउंड क्वालिटी केते भल रहा, मो रिप्लाई रे आपन मानू कहबी। तो फ्रेंड्स, वीडियोटी आपको भल लगे वीडियोटी लाइक करूँ, चैनल को सब्सक्राइब करूँ, नोटिफिकेशन बेल टी ऑन करूँ जेपर मुझे किसी वीडियो अपलोड करुँच। चलते वीडियोटी आरंभ करिया। High frequencies. Low frequencies. साउंड चेक वन। इसके बाद जो हम स्पीकर टेस्ट करेंगे ये है एक बजट सोल्यूशन। काफी लोग होते हैं जो बोलते हैं कि हमें ब्रांड में स्पीकर चाहिए, हमें एक अच्छा ब्रांडेड प्रोडक्ट चाहिए, हमें लोकल प्रोडक्ट नहीं चाहिए, पर हमारे पास बजट नहीं है। तो उनके लिए एक जो ऑप्शन है वो अपना डेमो नंबर 2, आप उसमें मेरे को शिफ्ट कर दीजिए प्लीज। साउंड चेक वन। अभी जो आप स्पीकर सुन रहे हैं ये एक्चुअली आपके एरिया का सबसे पॉपुलर स्पीकर है। शायद जो भी साउंड में पुराने हैं वो पहचानते नहीं। आप मेरे को एक्सक्यूज मी दिव्यांश जी, मेरे को 510 चला दीजिए, डेमो नंबर 2। ट्रैक बंद कीजिए एक मिनट। हाँ, तो ये जो स्पीकर है SRX 510, ये एक बजट सोल्यूशन है। पॉपुलर स्पीकर एक टाइम पे रहता है SRX 500 आहूजा का, जो हर प्रोमिनेंट अच्छे साउंड वालों के पास था ही, आज भी शायद होगा। ये उसी का कैबिनेट वाला वर्जन है जो अब धीरे धीरे करके आपको प्लाईवुड में मिलेगा, एंड ये वुडन कैबिनेट में अभी मिल रहा है। एंड इसके अंदर जो स्पीकर्स हैं ये 200 वॉट्स के 2 स्पीकर्स हैं, एंड ये एक फुल रेंज स्पीकर है। ये टॉप नहीं है, ये सिर्फ आपको हाइज और मिड्स नहीं दे रहा, ये फुल रेंज आपको दे रहा है। एंड इसके साथ काफी लोग जो अपने घरों में सोसाइटीज में स्पीकर्स लगाते हैं वो यही प्रेफर करते हैं। इसके साथ हमने जो बेस दिया है ये 650 वॉट के एक बेस है, डुअल है, 1300 वॉट्स। तो अब हम डेमो सुनेंगे इस पे ऑन SRX 510 एंड SWX 1300। Please experience the sound check with 3 frequencies. Check frequencies. Frequencies. Low frequencies. मैं कहना शिकार रहने वाला, मेरा नाम है शंकर, मेरा नाम है शंकर, मेरा नाम है शंकर, मेरा नाम दुनिया। चेक। तो ये जो था ये हमारा बजट सोल्यूशन था, पर है ब्रांड में। तो आज भी आपको प्रोडक्ट ब्रांडेड ही मिल रहा है, कोई लोकल चीज नहीं दे रहा आपको। इसके बाद जो स्पीकर लगे हैं वो है 810, जो जिसके अंदर 400 वॉट के 2 स्पीकर्स लगे हैं। एंड इसके साथ हमने बेस में लगाया है SWX 1010 विच इज अ सिंगल 18 इंच स्पीकर। मेरा हाथ जो देख सकते हैं, मेरे आगे जो स्पीकर है ये वो है। आप मेरे को PA शिफ्ट कर चुके हैं ऑलरेडी, परफेक्ट। तो ये 800 वॉट का स्पीकर है और इसके नीचे 1000 वॉट का सिंगल बेस है। हमने 2 लगाए हैं सिंगल, तो 1000 वॉट के हम 2000 वॉट का बेस चला रहे हैं। ये सारे नए प्रोडक्ट्स हैं एंड ये सारे प्लाईवुड में अवेलेबल हैं।
आज क्योंकि ये आप एग्जीबिशन पे आए हैं, एक्सपो चल रहा है, तो काफ़ी जो आहूजा साउंड जिन्होंने एग्जीबिशन लगाया है वो अपने आप से बहुत आपको सपोर्ट कर रहे हैं कि आप अगर आज कुछ बुकिंग कराना चाह रहे हो तो आपके लिए स्पेशल ऑफर्स भी अवेलेबल हैं। तो अब इसको सुनेंगे हम द सेम ट्रैक शुरू से। Attention please. Experience the sound check with 3 frequencies. Check frequencies. साउंड चेक 1। इसके बाद जो स्पीकर है ये एक्चुअली 12 इंच है, ये 15 इंच नहीं है, पर हमारे हिसाब से ये दुनिया के किसी भी 12 इंच स्पीकर से बेहतर बजता है। इस स्पीकर की R&D, सिर्फ R&D पे मोर देन 3 करोड़ खर्च हुए हैं और 2 साल लगे हैं स्पीकर बनने में। यही होता है जब आप कोई लोकल स्पीकर खरीदते हो, वो आपको 10 मिनट में एक स्पीकर फिट करके दे देते हैं, वर्सेस एक कंपनी में एक स्पीकर ले रहे हो तो उसमें टोन क्वालिटी में क्या डिफरेंस आता है। और आपको ट्रैक में ये 12 इंच का स्पीकर है, माइंड यू ये डुअल 12 है 300 वॉट के। इसके नीचे हमने जो बेस रखा है ये 800 वॉट का सिंगल है, तो हमने दो सिंगल 18 इंच के बेस रखे हुए हैं। एक्चुअली टोन क्वालिटी में जिनका टोन क्वालिटी का रीडिंग शार्प है, काफी लोगों को ये सबसे ज्यादा अच्छा लगता है। तो एक बार हम इसको भी सुनेंगे। With 3 frequencies. Check frequencies. High frequencies. Low frequencies. मैं कैलाश का रहने वाला, मेरा नाम है शंकर, मेरा नाम है शंकर, मेरा नाम है शंकर, मेरा नाम है शंकर। साउंड चेक 1। तो यूनिट की रेंज, ऐसी पूरी रेंज कारपेट में अवेलेबल है आहूजा की, जो हम लोगों ने यहाँ पे नहीं लाए हैं क्योंकि हम ऑब्वियसली लिमिटेड प्रोडक्ट्स ला सकते हैं, बट आपको रेंज दिखा रहे हैं, रेंज सुना रहे हैं हम लोग। फ्रेंड्स खुशी वीडियो ना, हाँ निश्चिंत ही खुशी वीडियो। फ्रेंड्स वीडियो आप लाइक कर दिंतु, शेयर कर दिंतु वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर रखी दिंतु। तो कहीं ना यहीपरी डीजे सिस्टम रिलेटेड वीडियो मो चैनल को सब नहीं आसूँ। आपण क्यों सिस्टम साउंड क्वालिटी केते भल लगे कमेंट माध्यम कहतु, और आपण मैंने यही सिस्टम क्यों सिस्टम जब यूज कर एक्सपीरियंस कमेंट माध्यम कहतु, मत भी खुशी लगे, आपण मानक भी खुशी लगे। फ्रेंड्स ये सिस्टम क्यों सेटअप आपने बुझीपारे ना नहीं कमेंट माध्यम कहतु, तो मुझे चाहिए निश्चिंत रिप्लाई देवाई। फ्रेंड्स आपण मैंने समस्ते जानते आहूजा हो एक सिस्टम नहीं, आहूजा एक ब्रांड प्रोडक्ट, आहूजार सबकिछ जिनस ब्रांड ही थाए। तो फ्रेंड्स आज ये वीडियो ये पुणी आसवि किसी नुआ वीडियो नहीं इंटरेस्टिंग वीडियो। फ्रेंड्स जय जगन्नाथ।